इंश्योरेंस नहीं है इसका? पूछ रहा हूँ आपसे, मतलब फिर कैश पे ठीक कर। ब्लॉगर अपनी जगह है। क्या अपनी जगह? वो क्या हो गया आपको? आप पागल हो गया? पागल है क्यों ब्लॉग बना रहा है मेरा? यार नया फोन तोड़ दिया यार। तुम क्या कर रहे हो? आप कर क्या रहे हो? ब्लॉग क्यों बनाया? पहले मुझे मेरा क्या होगा? दिमाग खराब कर रहे हो। दिमाग है आप में? क्या कर रहे हो? अरे क्या कर रहे हो आप? पागल हो गया आप? ये क्या कर रही है यार? ये पागल है क्या? मैडम क्या हो गया आपको? आपको हुआ? एक मिनट रुको। सुना? ये क्या कर रही है? मैं तोड़ दूंगा इसको। एक मिनट रुको लंडी, फोन लेके आ नीचे से जाके। तो तू होता कौन है मेरा ब्लॉग बनाने वाला? एक मिनट, फोन लेके आ नीचे से यार, फोन लेके जा नीचे से, फोन ला। ले